हाय फ्रेंड, मैं आपका दोस्त मोहन और हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं फिर से एक वीडियो। और जहाँ तक इसमें चार्जिंग का प्रॉब्लम है और कैसे इसको आसान तरीके से बनाया जाएगा वो देखिएगा दोस्तों। हीट दोस्तों ऊपर से नहीं, ये साइड नीचे से देंगे। तो दोस्तों पहले हम इसमें पेस्ट लगा देंगे। देखिए इसके चारों ओर, ताकि पेस्ट लगाने से आसानी से खुल जाए। और इसके बाद और इसको लगाना है दोस्तों। ये ब्लूवर है मेरा, इसको एकदम नीचे से। दोस्तों हम इसको साफ़ कर लेंगे पहले, आप देख सकते हैं। सोल्डरिंग करके हम इसको ऑलरेडी रखे हैं दोस्तों। और देखिए इसको आपको इस टाइप का सिर्फ बैठा देना है।